वेलकम टू माय ब्लॉग। आज हम मैं आई हूँ अपनी बहन के घर और यहाँ पे मैं आपको पैरट से मिलाती हूँ। प्यारे लगे पैरट, कैसे लगे? तू कहाँ थी? और आज हर्षी का बर्थडे है और मम्मा ये देखो, और ये देखो पैरट है। ये देखो भाई, ये देखो पैरट। हेलो हेलो, ये काटते हैं ये। अभी अभी आपको अच्छे लगे? अभी अभी खेल ये देखो भाई, ये देखो अभी बोलो हेलो, अभी बोलो हेलो, अभी बोलो हेलो, बोलो हेलो।